استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله نحمده ونصلي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم صل عليه اللہ تعالیٰ کی حمد ثنا تعریف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے آل و اصحاب رفقاء و احباب سب پر درود و سلام عرض کر لینے کے بعد آج کے درس قرآن حکیم میں تین آیات کا خلاصہ اور سبق آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی جسارت کروں گا. اللہ تعالیٰ سے خیر اور رحمت کا سوال ہے, اس سے مدد کا سوال ہے. دین کوئی بھی ہو, اس کا ملخص تین چیزیں ہوتی ہیں. اسلام سب سے بڑا دین ہے اور اس کے اصول اور فروع اللہ تعالیٰ نے
سب رسولوں کے امام خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قافلہ آدمیت کو عطا کیے ہیں. اس میں دین کے تین اصولوں کو بڑا نکھار کر کے پربہار انداز میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے, جو ساری انسانیت کا سرمایہ ہے. کاروان بشریت کا سرمایہ ہے, قافلہ انسانیت کا سرمایہ ہے. سب سے پہلی چیز ہے کہ منعم کو پہچاننا, اور اس نے جو نعمتیں عطا کی ہیں خواہ وہ ظاہری ہیں یا باطنی, ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا, سپاس گزار ہونا, شکر گزار ہونا. منم حقیقی کو پہچاننے ہی سے مذہب اور دین کا آدھا وظیفہ پورا ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ تمام صحیفوں کے اندر عموماً قرآن حکیم فرقان مجید کے اندر خصوصاً اللہ تعالیٰ نے بے شمار اپنی نعمتیں بیان کی ہیں تاکہ بندے کے اندر احساس پیدا ہو اور حساس طریقے سے وہ اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی بارگاہ میں رسائی حاصل کرے. اپنا خیال یہ ہے کہ قرآن حکیم فرقان مجید کے تیسرے حصہ سے بھی زیادہ آیات بینات کے اندر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں روحانی, جسمانی, ظاہری اور باطنی بیان ہوئی ہیں. سپاس گزاری کا ایک خاص اثر انسان کی روحانی زندگی پر مترتب ہوتا ہے. انسان کی پہچان ایک شکر گزار بندے کی حیثیت سے ہوتی ہے. عالم دین پہچانا جاتا ہے, پیر پہچانا جاتا ہے, سائنسدان پہچانا جاتا ہے, مورخ پہچانا جاتا ہے, کاروباری انسان پہچانا جاتا ہے کہ یہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. اسی سے روحانی درجات میں کمی یا زیادتی ہوتی ہے. زیادہ شکر ادا کرنے والا اللہ کی نعمتیں فراواں پاتا ہے. ایک خاص قسم کا سکون, ایک خاص قسم کا اطمینان اللہ تعالیٰ اس انسان کو, عالم کو, پیر کو, شخص کو, اسکالر کو, تاجر کو عطا کرتا ہے.
मेरे अपने ख्याल में सूरह फातिहा के बाद अगर कोई आपसे पूछिए कि सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला की नेमतें किस सूरत में बयान हुई हैं, तो इसका जवाब यह सूरह नहल में बयान हुई है। जिस सूरत से मैंने ये आयत तिलावत की है और आपने वो आयत समात की है, हाज़रीन और नाज़रीन, दूसरी बड़ी चीज़ है वो अल्लाह के अहकाम की पहचान और उन अहकाम और नवाही का ख्याल करना और अपने आप को अमल की तस्वीर बनाना, अपनी अमली ज़िंदगी मजबूत करना, कवि मुस्लिम बनना, स्ट्रॉन्ग मुस्लिम बनना। आप महसूस करेंगे कि कुरान हकीम की 1000 से ज़्यादा आयात अहकाम इबादत की हैं। इबादत करो, अल्लाह के सामने झुको, नमाज कायम करो, रोज़े रखो, ज़कात अदा करो, हज करो, ज़िंदगी में तस्बीह हो, तहलील हो, तहमीद हो, रुकू हो, सजदे हो, क़याम हो, हुजूरी हो। पूरी किताब के अंदर आप नेमतों के बयान के साथ साथ अहकाम इबादत की तफसील पढ़ेंगे, देखेंगे। ये सूरा जिससे मैंने ये 1-2 आयतों का हवाला दिया है, इनमें भी ज़ोर इस बात पर है कि तुम्हारे अंदर कैफियत सुनने की होनी चाहिए, मानने की होनी चाहिए। बच्चे, तीसरी चीज़ है तैयारी आखिरत। शैतानी कुव्वतें, ताकतें पूरी तरह मुसल्ला हैं, वो इंसानों के काफिला को इबादत के दायरे से निकालना चाहती हैं, बदएतिकादी, शिर्क, कनूतियत, तशद्दुद, इफ्तिराक, इंतिशार, फसाद, इन पगडंडियों पर इंसानों को चलाना चाहते हैं, जज्बात में मुब्तला करना, इमोशनल लोगों को करना, जो अल्लाह के प्यारे हैं उनको बुरा भला कहना, ताकि जो अल्लाह के महबूब हैं उनको गुस्सा आए, वो जज्बात में मुब्तला हूँ। तो मैंने अर्ज़ किया कि शैतानी ताकतें और शैतानी कुव्वतें सारी इसमें, अगर आप किताब हकीम, किताब मजीद, किताब मतीन, क़ुरान हकीम पढ़ें तो आपको वाज़े तौर पर ये 3 मज़ामीन अलखम्स से वन्नास तक नज़र आएंगे। अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्रगुजारी का
दाइया है, दावत है, इबादत है, टू डू का ख्याल करना है, नॉट टू डू नहीं करना ये काम, बचने की तलकीन है। देखा जाए तो खानकाहों का मकसद भी यही है, देखा जाए तो मेहराबों का मकसद भी यही है, देखा जाए तो अलामा की ज़िंदगी का मकसद भी यही है। लेकिन खानकाह मेहराब आलम दीन का मुबारक मुंह पीरान निज़ाम के जुब्बा व दस्तार अगर फसाद की कालक बपा करें, जुल्मत और अंधेरे आम करें, तो रोशनी का नकीब कौन होगा? जो आयतें मैं आज दर्श दे रहा हूँ उनमें अल्लाह ताला ने एक ख़ास उसलूब में इन्हीं तीन चीज़ों की तरफ कारी कुरान की तवज्जो मबजूल कराई है। मेरे नज़दीक इतना जमालियाती उसलूब कम ही कहीं दूसरी जगह मुझे मिला है, जितना हुस्न और जितनी कशिश मुझे इन आयात में महसूस हुई है। किताब मजीद सुनिए, वल्लाहु अनज़ल मिनस समाई माअन, और अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, और अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, फअहया बिहिल अर्द, फिर उस पानी के ज़रिए अल्लाह ताला ने ज़िंदगी उस ज़मीन को दी, वो मुर्दनी की कैफियत से वो ज़मीन बाहर निकली, फअहया बिहिल अर्द, अल्लाह ने ज़िंदगी दी उसके साथ, बाद मौतिहा, उस ज़मीन के मरने के बाद जहाँ बारिशें न हुई हों वहाँ उस ज़मीन का कभी आप नज़ारा करें, लोग दुआएं करते हैं, चरिंद और परिंद की इल्तिजाएं पानी के लिए होती हैं, बुलबुलों के गीत भी फीके पड़ जाते हैं, परिंदों के चहचों में भी वो रंग नहीं होता, बारिश नहीं बरस रही होती तो दरख्त खुश्क मट्टी सूंधी होती है, उसके अंदर एक ख़ास बू पैदा होती है, पहाड़ी चट्टानों से आग निकलती है, धूप अच्छी सी नहीं लगती, लहलाती फसलें खुश्क हो जाती हैं, इंसान अनाज के लिए तरस रहा होता है, तो रब करीम इंसान की तवज्जो को अपनी तरफ मबजूल करता है कि ये आसमान से कौन पानी उतारता है कि ज़मीन के मुर्दा होने के बाद हर तरफ हयात रक्स बदामा हो जाती है, ज़िंदगी मचलती है, मुस्कराती है, बहारों के गीत आम होते हैं,
अशरातुल अर्द रींगने लग जाते हैं, गुलाबों के शगुफे चटकने लग जाते हैं, और नसीमे कुए मोहब्बत इंसानों को मोहब्बत की लौरियां देने लग जाती है, उफक से रंग बरसने लग जाते हैं, ऐसे जैसे बारिश के कतरों में खुशियां भी उतरी हैं, और मैं एक छोटी सी मिसाल देने लगा हूँ। आप जानते हैं कि सर्दियों के अंदर सांप किधर जाते हैं? सांप मरता नहीं, वो मिट्टी के अंदर अपने ही जहर के असर से सो जाता है। छः छः माह तक सांप मिट्टी के साथ मिट्टी हो जाता है, लेकिन जिस वक्त बाहर आती है तो बल्लों से कीड़े भी अंगड़ाइयाँ लेकर निकलने लग जाते हैं और ज़िंदगी महसूस होने लग जाती है। असल में अल्लाह रब्बुल आलमीन तो आपको ये कह रहा है कि ये शगुफों में, ये पत्तों के अंदर, ये जड़ों के अंदर, छः माह एक जड़ ज़मीन के अंदर मुर्दा रहती है, उसको पानी पहुँचता है तो उससे कितना खूबसूरत दरख्त पैदा हो जाता है, इंसान उसको देखता ही रहता है। रब्बे करीम असल में तुम्हें यह कहता है कि जो ज़ात तुम्हें यहाँ मुर्दे को ज़िंदा करके नक्शा बताती है, कब्रों में तुम्हें भी ज़िंदा कर लेगी। वो तुम्हारा ज़िंदा करना और तुम्हें हयात से नवाजना उस अल्लाह के लिए कोई दुश्वार नहीं। मिट्टी से ज़िंदगी के नक्शे तुम खुद देखते हो, तुम्हारे जहन पर गिरा पड़ी है कि इंसान मर के जब कब्र में चला जाएगा तो पैमंदे खाक होने वाले इंसान को कौन ज़िंदा करेगा। रब ने कहा जो एक मुर्दा जड़ से ज़िंदा सरू का बूटा पैदा कर देता है, तुम्हें ज़िंदा करके अपने सामने खड़ा कर देना उसके लिए महाल नहीं है। वल्लाहु अंज़ल मिनस समाए मान फ़अहया बिहिल अर्द बाद मौतिहा إِلَّا فِي ذَلِكَ لَآيَةٌ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ। اچھا بڑے مزے کی اس میں ایک نشانی ہے، اس میں ایک نشانی ہے، لیکن رب کریم نے یہ نہیں کہا کہ جو وہ بہار دیکھتا ہے اس کے لیے نشانی ہے۔ قرآن مجید کا اسلوب بھی میری جان اس پر فدا ہو جائے۔ نقشہ بارش کا بتایا، ایک موقع پر میں نے مثال دی تھی کہ میں راجن پور سے گزر رہا تھا، دو سال شاید بارش نہیں ہوئی تھی، میں نے چھوٹے چھوٹے بچے وہاں دیکھے میلے میلے کپڑے پہنے ہوئے، ان کا مٹی کا سا رنگ رکھنے والا وجود، جب بارش کی آمد پر وہ خوشیاں منانے لگے اور مہکنے چہکنے لگے تو میں نے محسوس کیا کہ ابھی بارش برسی نہیں تو خوشی کا عالم یہ ہے، جب برس جائے گی تو مسرتوں کا عالم کیا ہوگا۔ میرے دوست، رب کریم نے کہا مشکل نہ جانو، دشوار نہ جانی ہوگا کہ جب تم قبر میں جاؤ گے تو قبر میں تمہاری مردہ ہونے کے بعد تمہیں کوئی زندہ نہیں کرے گا۔ جو آج چھ ماہ کے سوئے ہوئے سانپ کو پھر زندگی دے دیتا ہے تو حضور کی نبوت ماننے والے کو وہ کیسے زندگی عطا کرے گا؟ اس کی حیات اور اس کی زندگی کا عالم کیا ہوگا؟
إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. इसमें निशानी है लेकिन सुनने वाली कौम के लिए, सुनने वाली कौम के लिए इसमें, मेरे दोस्त देख के पढ़ता पढ़ा लिखा आदमी है और सुनता अनपढ़ भी है, और रब्बे करीम जो है वो नगमा फितरत है, वो सिर्फ PhD वालों को मुखातिब नहीं करता, वो जो माँ की आगोश से अभी अभी निकले उनको भी मुखातिब करता है। ज़रा कान खोल, आमिना का बेटा मोहम्मद अरबी कुरान पढ़ रहा है, किताब मजीद पढ़ रहा है, और अल्लाहु अकबर। मेरे दोस्त थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा। वैसे ये तफसीर मैंने खुद ही लिखी है, अपनी तफसीर से मैं बयान कर रहा हूँ। मुझे उस दिन मुफ्ती मोहम्मद लियाकत साहब कह रहे थे कि ये कब छपेगी, जल्दी छापे ना इसको। मैंने कहा मैं भी बाबा खुशकिस्मत आदमी हूँ, मुरीद पढ़ते नहीं, पढ़ने वाले मुरीद बनते नहीं। मुरीद और हैं, पढ़ने वाले और हैं, चढ़ने वाले और हैं, लड़ाइयों वाले और हैं। वक्त की बात है, लेकिन मेरे दोस्त एक आयत सुनिए, फिर मैं मतलब की कुछ बातें आपसे करूँगा। इरशाद बारी है, व इन्ना लकुम फिल अनआमि लइबरा। ओ अगर बाग नहीं देख सके हो, पानी का करिश्मा नहीं देख सके हो, पानी पी के भी उसका घोंट जिसने तुम्हारे जिक्र को तर किया है तुम पुरसकून बने हो, नहीं देख सके हो, तो अपने मवेशी कभी रखे हैं डंगर डोर, अगर तुमने कोई रखे हैं तो उनमें देखें कितनी इबरत है। लए बरा वैलना लकुम फिल अनाम लए बरा। इसमें भी तुम्हारे मवेशियों के अंदर तुम्हारे लिए इबरत है, इबरत। मौलाना मौलवी ने तो कभी इबरत पर गौर किया ही नहीं कि इबरत का माना क्या है। वह शख्स जो झगड़े में मसरूफ रहे उसको इबरत का वक्त ही नहीं मिलता। इबरत का माना क्या है? रब्बे करीम इरशाद फरमा रहे हैं, तुम्हारे लिए तुम्हारे मवेशियों में और तुम्हारे डंगरों के अंदर एक इबरत है। मौलाना इबरत इबारत से है। रोज़ आप करते हैं, फलाना बंदा इतना नालायक है कि इबारत ही नहीं पढ़ सकता। कभी खुद भी गौर किया कि इबारत है क्या, कि फलाने बंदे को हाजा रजुल की तरकीब नहीं आती, ऐश इस्मक का माना नहीं आता, उसको इबारत ही नहीं पढ़नी आती। कभी गौर व फिक्र किया कि इबारत क्या चीज़ है? ये इबारत इबरत ही से है, ये इबारत कोई दूर की चीज़ नहीं है, ये इबारत लफ्ज़ इबरत से है। وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً। هذا رجل کی ترکیب کرنے والے اور عبارت کے راز جاننے والے رب کریم نے کہا اس میں تمہیں خدا نہیں ملے گا جتنا تمہیں اپنے ڈنگروں میں غور و فکر کرو اللہ تمہیں اپنی معرفت عطا کر دے گا۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً। इबारा
सुबह रोज़ एक ना एक टेलीफोन तो मुझे आता है कहीं से कि जी शाह जी, ख्वाबों की ताबीरें सुबह पूछनी चाहिए, इस ख्वाब की ताबीर क्या है? ताबीर भी इसी इबरत से, ताबीर लफ्ज़ जो है कि ख्वाब की ताबीर क्या है, और ख्वाबों की ताबीर के अंदर क्या राज होते हैं और असरारो रमूज पनाह होते हैं। मेरे प्यारे दोस्त, नहीं समझे तो एक और लफ्ज बताऊं ताबीर ही से। शेख सादी ने जहां नेमतों का शुक्र अदा करना सिखाया, वहां ये भी तो लिखा कि एक दिन हमाम के अंदर एक मट्टी ने कहा कि मैं तो गिले नाचीज थी, मुश्की या अबीरी, तो मुश्क है या अबीर है? ये अबीर भी ताबीर से है कि खुशबू का एक नाम है जिसको अबीर से ताबीर करते हैं। इन लकुम फिल नाम ला इबरा, इसका मतलब यह है कि सीना तो इबरत का बहुत वसी हो गया। अगर इंसान किताब मजीद के अंदर, किताब रहमत के अंदर, सहीफ़े नूर के अंदर गौर फिक्र करे तो उसके लिए अब मैं धीमे लहजे में कहूँ, अगर इस इबरत लफ्ज़ पर अली कुछ कहे तो सलाम तो करो। कि हुजूर रहमत आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबहा, मैं शहर हूँ। आज मैं तफसीर पढ़ रहा था तो जिल्दों की जिल्दें मेरी नज़र से गुजरी, वो तफसीर है। अच्छा, तफसीर का नाम बाबा है, तफसीरुल मदीना, तफसीरुल मदीना। उसमें सिर्फ मदीना की तफसीर लिखी गई है, आसार और रिवायात उसके अंदर लिखे गए हैं। मेरे दोस्त, मैं कहना ये चाहता हूँ कि मुफस्सिरीन ने तो खूब लिखा लेकिन अली ने खूब कहा, खूब कहा कि मकाम इबरत क्या है। दर्दनाक बात यह है कि जिस नहजुल बलागा को तुम नहीं पढ़ते, उसी नहजुल बलागा में अली ने कहा। मैं तो पढ़ता हूं, बेहमदी ताला मैंने पढ़ी है, लेकिन कौल अली अर्ज करने से पहले थोड़ा सा मैं और आगे बढ़ूं। मैंने कहा इबारत ताबीर आबिरी सबील मुश्की या अबीरी इबरा ला इबरा, इन सब अल्फाज का मादा एक है। अगर मैं उस इन लफ्ज़ों को खोलूं तो रात सारी तो इधर ही बसर हो जाए, लेकिन अब मुझे जो कुछ करना है वो भी करना है। बहरहाल मैंने आपकी धीमी सांसों से हैदर हैदर तो कराना है। मैं कब आपको जज्बात में मुब्तला कर रहा हूँ? मैं कब दाद की भीख मांग रहा हूँ? मैंने तो दाद लेने की कभी भीख मांगी ही नहीं है।
बहुत सारे मुकर्रर जो जनूबी पंजाब के हैं, जब वहाँ इस पोठवार देश में आते हैं तो नाकाम हो जाते हैं, इसलिए कि उनको पता नहीं कि पोठवार के लोग चुप होके सुनते, इनकी आदत नहीं है। वाह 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 वाह, क्या कहा आपने, ये इस तरह मचलना, बोलना, अंगड़ाइयाँ लेना, उठना, और कभी आहें भरना, कभी होके देना, कभी सीसी करना, कभी आहा करना, ये पोठवार का मिजाज नहीं है। पोठवार के मिजाज में मैंने देखा है कि एक सुकूत है, लोग सुनते हैं और कुरान समझ के सुनते हैं, किताब समझ के वो सुनते हैं। आइए, इरशाद बारी है, नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनी मिन बैन फर्स व दम। जानबूझ के मैंने हरकत नहीं पड़ी, हम तुम्हें पिलाते हैं। रब कह रहा है नुस्कीकुम, हम तुम्हें पिलाते हैं, हम तुम्हें पिलाते हैं, मिम्मा फी बुतूनही, ये मादा जानवरों के पेट के अंदर, मिम बैन फर्सिम वदम, खून और गोबर के दरमियान में से एक मशरूब निकालते हैं हम, लबनन खालिसन साएगा, वो आप दूध हम पिलाते हैं, नुस्कीकुम हम पिलाते हैं तुमको, हम डॉक्टर साहब तुम्हारी PhD एक तरफ, किसी जानवर की खीरी एक तरफ, उसके अंदर जो इबरत ताबीर और अस्बाक और हयात के असरार और रमूज अल्लाह ने रखे हैं, वो अल्लाह ही ने रखे हैं। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनही मिम बैन फर्सिम वदम लबनन खालिसन साएगा। अच्छा, ये तकरार नकरा जो है, आप साहब आपने ऐसा लहजा बहुत कम अरबी में देखा होगा जहाँ नकरा का तकरार है और मुसलसल है, खालिसन साएगन लबनन, ये उसलूब, ये आप मुझसे नाराज़ हो जाएंगे वगैरह में, आपको कहता जना बीन बजाइए ना, उन्होंने पता ये उंगलियाँ कैसे चलती, ये तारे कैसे हिलती हैं, और तारों पर नगमा कैसे छिड़ता है, और नगमे और गीत दिलों को कैसे हिलाते हैं, ये अमीर खसरो ही जान सकता है, यूनी को मालूम है कि ये क्या राज है। लबनन खालिसन साएगन, ओए पिलाते हम हैं, घट घट दूध तुसी पीने हो, मजा आना या नहीं आना, बुतून, अल्लाहु अकबर। मैं अर्ज करूंगा ये दूध कैसे बनता है, दूध कैसे बनता है, तो मेरे डॉक्टर इतने मेरे करीम डॉक्टर हैं, आज डॉक्टर मानस साहब बैठे हैं, इनसे मैं दवाई पूछता रहता हूँ, ये मुझे दवाइयाँ भी नहीं बताते, कहते हैं शाह जी ने खुद पढ़ लिया होगा और कहीं दवा अथल पथल न हो जाए, अल्लाह मेरे सारे मालिक जिन डॉक्टरों को खुश रखे, मैं दुआएं देता हूँ।
लेकिन असल बात यह है कि जिस वक्त इंसान मादी वो चारा खाता है, या गाय है या बकरी है, वो जिस वक्त चारा खाएगी तो उसके पेट में जाकर के वो सब कुछ गोबर बन जाएगा, और उसके अंदर से जो शुगर है वो मैदे की दीवारों के साथ लग जाती है, और जो शुगर है वो मैदे की दीवारों से सक करते हैं, छोटी छोटी बिलियंस के हिसाब से बालीन है जिनको शिरियान कहते हैं, तो वो वहाँ से शुगर खींच लेती हैं। खींचने के बाद बाकी फुजला जो है वो खारिज हो जाता है, और जो खून है वो अंतड़ियों में चला जाता है। अंतड़ियों में जाने के बाद ये दूध नहीं बनता, जो दूध है ये खून से थोड़ी प्लाज्मा से नीचे की चीज़ है, और गोबर से थोड़ा ऊपर की ये चीज़ है। तो याद रखना कि गुदूद है पिस्तान और खीरी के अंदर, उन गुदूद के साथ 500 लीटर खून जो है वो गर्दिश करते हुए वहाँ जाके ज़ियारत करता है। ज़ियारत करने के बाद बच्चे वहाँ काज़ीन एक मादा है, वो मादा उस प्लाज्मा को टच करता है, टच करने के बाद वो दूध बन जाता है। अल्लामा बदलेसी लिखते हैं कि 500 लीटर खून बार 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 जाके उन गदूदों को छूता है तो एक लीटर दूध बनता है। कहते हैं जो मुरीद अपने पीर के आस्ताने को 500 दफा छुए अल्लाह उसको कुतब बना देता है, अल्लाह ताला उसको कुतब कुतब बना देता है। माफ कर, अब इसमें नुक्ता तो एक और है जो काबिल तवज्जो है, वो आप सब की तवज्जो को अट्रैक्ट करता है कि रब फरमाते देखो गोबर है, गोबर, उस गोबर में से खून निकलता है, उस खून में से काज़ीन साथ मिलती है तो वो दूध बनता है इतना चिट्टा। हाय लबनन खालिसन साएगन साएगन, ये एक तुगलक जो है ना वो मछली का कांटा खाने से, मछली खा रहा था तो उस कांटा उसके गले में फंस गया तो उसकी डेथ हो गई। तो मुल्ला जीवन ने इस मौका पर कहा कि मैं पास नहीं था, मौत तो देने वाला अल्लाह है, लेकिन मैं इस कांटे को निकाल सकता था। लोगों ने मुल्ला जीवन से पूछा कि ये क्या है, कांटा कैसे कैसे अगर कांटा फंस जाए तो कैसे आप निकालें। मैं आपको बताऊं कि गाढ़ा दूध उस वक्त एक नवाले रोटी के साथ उस बंदे को दें तो साएगन का मतलब होता है जो चीज़ आसानी से हलक से नीचे उतर जाए उसको साएगन कहते हैं। सागा यसूक का माना हलक से आसानी से उतर जाना। रब्बे करीम ने कहा देखो मैंने दूध ऐसा पैदा किया है तुम्हें चबाना भी नहीं पड़ता, हलक से खुद ही नीचे उतर जाता है। लबनन खालिसन साएगा नुस्कीकुम
हम तुम्हें पिलाते हैं मिम्मा फी बुतून ही मिम बैन फरसिं व दम लबनन खालिसन साइगा। जो चीज आसानी के साथ गले से नीचे उतर जाए वो साइग होती है, सागा यसूख, इसका माना होता है। एक खुलूस का माना भी बताऊं, अब अपनी मोहब्बत के लिए मैं कहने लगा हूँ, जो सुन रहे हैं हाथ खड़ा कर, जिन्हें हाथ खड़ा किया है वो जरा मौला अली का नाम ले, हैदर हैदर करें। आली जनाब, आली जनाब, खुलूस और खालिस का एक मतलब ताजुल उरूस ने लिखा कि जोड़ना होता है, जोड़ना, जो चीज़ जुदा हो जाए और आपस में वो जुड़ ना रही हो तो खालिस वो चीज़ होती है जिससे वो चीज़ जुड़ जाए। असल में हड्डियाँ अगर टूट जाएं किसी की एक्सीडेंट में तो डॉक्टर भी उनको कहते हैं दूध ज़्यादा पी, इसलिए कि टूटी हुई हड्डियों को दूध ही जोड़ता है। तो ये टूटी हुई हड्डियाँ दूध के साथ जुड़ती हैं, इसका मतलब यह है कि जो अल्लाह वाला इंसान है वो खुलूस वाला होता है। यानी मौलवी जुड़ने नहीं देंगे तो पीर अलग नहीं होंगे, दोनों का मसलक ही अपना अपना है, दोनों की सोच ही अपनी अपनी है, दोनों का मशरब भी अपना अपना है, अंदाज हयात ही अपना अपना है। अल्लाह वालों की कब्रें हैं, कहीं मुझसे मेरा अपना ही टबर पेटी बंद नाराज ना हो जाए। हम मरने के बाद लोगों को कहते हैं हमारी कब्रें भी मस्जिद में करो, हमारी कब्रें भी मस्जिद में होती हैं, फिर भी कोई दुआ करने वाला नहीं होता। लेकिन अदम ने दाता साहब के बारे में कहा कब्र दाता पे जाके देखो मरकदों में भी जान होती है, मरकदों में भी जान होती है, कब्र दाता पे जाके देखो मरकदों में भी जान होती है। ये आलुल्लाह की कब्रें हैं जो जोड़ के रखते हैं लोगों को, वो अलग अलग नहीं होने देते, वो फितने के पैदा करने वाले नहीं होते, वो इंतशार नहीं पैदा करते, वो फसादी नहीं होते। चूँकि अल्लाह का वो ज़िक्र करते हैं तो अल्लाह का ज़िक्र बच्चे अल्लाह से जोड़ के रखता है, और जिस वक्त बंदा अल्लाह से जुड़ जाए तो जो आदमी उसके नज़दीक आता है अल्लाह उसको उससे जोड़ देता। लबनन खालिसन साइगा। अब सुनिए मेरे मौला पाक का इरशाद, मौला अली का इरशाद, सुनने सुनने में क्या कबात है, मैं को पीट कर कह रहा हूँ कि अली का इरशाद सुन, मैं तो जनाब सलाम करके कह रहा हूँ। मौला पाक का इरशाद सुने, वो क्या कहते हैं, काश के लोग मौला पाक को समझ जाते। आप फरमाते हैं कि मैंने दूध के अंदर 10 चीज़ें ऐसी देखी हैं जो किसी और मशरूब में नहीं। मैंने दूध के अंदर 10 चीज़ें ऐसी देखी हैं जो किसी और चीज़ में नहीं है। आपने पहली चीज़ इरशाद फरमाई, दूध अक्ल इंसानी को बढ़ाता है। यही वजह है कि जो आलुल्लाह हैं वो रात के वक्त थोड़ा सा दूध ज़रूर पीते हैं, कि दूध इंसान की सोचों की ताकत को बढ़ाता है, अक्ल इंसानी मजबूत होती है, विज्ञान। इसीलिए हम जो हिफ्स करने के लिए बच्चे आएँ उन्हें तलकीन करते हैं कि बेटा दूध पिया करो,
दूध से अकले इंसानी नशो नमा पाती है। एक इंसाइक्लोपीडिया मैंने पढ़ा, कहते हैं कि दूध में 12 चीज़ें ऐसी हैं जो किसी और में नहीं। वो इंसाइक्लोपीडिया वाले भी 12 दे कायल, वो तो 12 के कायल हैं कि 12 चीज़ें दूध के अंदर ऐसी हैं जो किसी और चीज़ में नहीं। कहते हैं सोडियम, पोटाशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, तांबा, आयरन, फास्फोरस, आयोड, गंधक, ऑक्सीजन, एजोट, कार्बनिक एसिड, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने दूध में रखी हैं। जिन लोगों का सोडियम कम हो वो दूध ज़्यादा पिए, उनके सोडियम की मिकदार बढ़ जाएगी। इंसुलिन लगाने से जो शुगर के मरीज़ हैं ऑटोमेटिकली उनकी पोटाशियम कम होती है, कैल्शियम कम होती है। अगर वो दूध पिए तो नेचुरल पोटाशियम और कैल्शियम और मैग्नीशियम उनको तनोमंद करती है, वो उससे सेहतमंद हो सकते हैं। मेरे दोस्त, मज़े की बात यह है कि अब आपके जहन में आएगा कि इबरत का माना क्या है। वो तो मैंने माना किया ही नहीं, तो चलें मेरी गुफ्तगू के 58 मिनट हो गए हैं, लेकिन मैं माला पाक की इरशादात अर्ज़ कर रहा था। ये क्या बात है कि अली ने भी कहा कि दूध में 12 चीज़ें, कहीं ऐसा नहीं कि सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम तुम आज देख रहे हो और अली कल भी देख रहा था। तुम्हारे दूध के अंदर जो कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटाशियम, सोडियम, कार्बनिक एसिड, एसोट, काजीन, ये सारी चीज़ें थीं, अली कैसे देख रहा था? अली ने कहा मुझे सुरमा ही हुजूर ने लगाया। आप फरमाते हैं कि 12 चीज़ें दूध के अंदर ऐसी हैं, दूध अक्ल इंसानी को ताकत देता है, इंसानी ज़हन को तवाना करता है, सेहत को ठीक करता है, आँखों की बीनाई दूध पीने से कवी होती है, दिलों को ये कुव्वत देता है, रूह में ताकत परवाज बढ़ती है, रूह में ताकत परवाज बढ़ती है। फिर फरमाया कि निस्यान दूध से ख़त्म होता है, कमर को दूध मजबूत करता है, हाथों के अंदर फुर्ती पैदा करता है। हाथों के अंदर फुर्ती पैदा करने का कौल वही जान सकता है जो अली की ज़ुल्फ़िकार से वाकिफ है, जो आगाह है वो जान सकता है कि ज़ुल्फ़िकार की ताकत क्या थी। मेरे दोस्त, लबनन खालिसन साइगन लिशारिबीन, आप एक मकतूब के अंदर हज़रत अली लिखते हैं, क्या लिखते हैं? आप फरमाते हैं कि ए आमली ने ज़कात, तर्जुमा कर रहा हूँ,
اے عاملین زکوٰۃ، جب تم زکوٰۃ کی وصولی کے لیے کہیں جاؤ تو چند باتیں پیش نظر رکھو، بکری کے تھنوں کے اندر یا اونٹنی کے تھنوں کے اندر کچھ دودھ رہنے دو، اس لیے کہ دودھ پر پہلا حق کسی مادہ جانور کے بچے کا ہوتا ہے. اگر آپ اس کو بھوکا ماریں گے تو میری خلافت کے زمانے میں میں خدا کے سامنے جواب دے ہوں گا. یہ ہے وجہ کہ اقوام متحدہ نے کہا کہ دنیا میں بیسٹ گورنمنٹ علی کی گزری ہے. انشاءاللہ ابو بکر صدیق کی حکومت کا مقام میں 22 کو سوموار کو بتاؤں گا. جمعے والے دن ادھر ایک پوشیدہ سی بی بی پاک کی محفل رکھی ہے، ادھر پوشیدہ سی ہے جس میں سارے شہیدوں کو کہا جو یار بس نہیں، جو لوگ سنتے بی بی پاک کے فضائل چھوڑو، جس کا دل نہیں کرتا نہ آئے، جس کا دل کرے وہ ضرور آئے، سید ہو یا غیر سید ہو. بی بی پاک کے منقبتیں سنیں گے، ان کے جناب فضائل سنیں گے، ان کی باتیں سنیں گے. ہمارا ہے ہی کون، ہم تو اللہ سے حاجتیں بھی بی بی پاک کے توفیل مانگتے ہیں. زارا پاک کا سایہ اگر ہم پر نہ ہو تو نہ جانے ہم کیا ہوں. اور میں تسلی دیتا ہوں، جو مولوی ہمارے مخالف ہے نا، رات کو اپنے کمرے میں جا کے وہ بھی بی بی پاک کا واسطہ دیتا، مجھ سے پوچھے، میں ان کا راز آؤٹ کر رہا ہوں، میں ان کے اندر کی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں. سیدہ زہرا میرے مصطفیٰ کے جگر کا ٹکڑا ہے، پارہ جان ہے. جمعرات کو انشاءاللہ لاہور میں بی بی پاک کا دن ہوگا، جمعے والے دن ادھر تھوڑے لوگ بلائے ہیں، لیکن یہاں ریحان رؤفی صاحب آئیں گے، وہ نعت پڑھیں گے، اور وہاں اب میں نے خود چپ ہونا سیکھ لیا ہے، جو کچھ میں نے کہلوانا ہے نعت خانوں سے کہلاؤں گا انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے. تو میرے بچے حکمت کے ساتھ جینا ہوگا آپ کو. آپ نے کہا کہ کچھ نہ کچھ، ویسے میں مشروب آپ کو بتاؤں گا، جس وقت آپ پانی پئیں نا یا دودھ پئیں تو یہ گھٹ گھٹ کر کے سارا گلاس دودھ کا پی جانا یہ سنت نہیں ہے. یہ 70 صحابہ کو پلانے کی سنت آپ جانتے ہی ہیں کہ دودھ قسم کی کوئی چیز چھوڑنا اور کسی اور کو اپنے ساتھ شریک بنانا یہ علی کا طریقہ ہے. آپ فرماتے تھے کہ تھنوں کے اندر دودھ کو چھوڑ دو، اس لیے کہ پہلا حق کسی بکری کے بچے کا یا گائے کے بچے کا ہے، وہ بھوکا کہیں نہ رہ جائے. اقوام متحدہ کے 25 ممالک کے ماہرین اور سکالرز نے کہا بیسٹ گورنمنٹ علی کی تھی، اس لیے کہ علی کی گورنمنٹ میں کوئی بھوکا نہیں مرا، علی کی گورنمنٹ میں کوئی آدمی بھوکا نہیں مرا. آپ تحقیق کریں، آپ ریسرچ کریں کہ بڑی بڑی حکومتوں کے اندر لوگ بھوک سے مرے ہیں، لیکن علی جو اپنی پیٹھ پر مشک اٹھا کے پانی پلاتا تھا، جناب اس نے اپنی ریاست میں کسی کو بھوکا نہیں مرنے دیا. یہ آپ کے نظام اور آپ کے اصولوں کا فیضان تھا. رب کریم نے کہا کہ اس میں ایک عبرت ہے. انشاءاللہ عبرت کے معنی ہی سے میں اگلے سوموار کو شان صدیق شروع کروں کہ حضرت ابو بکر صدیق کا مقام کیا ہے. مجھے امید ہے کہ بر وقت آپ تشریف لائیں گے. اللہ آپ کو خوشیاں نصیب کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دو زانو بیٹھو، تھوڑا ذکر کر کے دعا کر. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى
على آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم صل عليه. لا اله الا الله محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بچے اسی طرح کو درود شریف پڑھ دو. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا. يا الله تعالى آپ نے فضل اور احسان دے دروازے سمجھتے کھول دے. اللہ تعالیٰ جے ساڑیاں لغزشاں ساڑے گناہ
ਸਾਡੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਵੇਖੇਗਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਜ਼ੀ ਬਣਾਵੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੁਦ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਦੇ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਜੇ ਤੂੰ ਫਜ਼ਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਜੇ ਮੂੰਹ ਕਾਲੇ ਲੱਖਾਂ ਤੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਵੇਂ, ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ 'ਚ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਅਤੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਦਾ ਵਕਤ ਆਸਾਨ ਕਰੀ, ਮੌਤ ਦਾ ਵਕਤ ਆਸਾਨ ਕਰੀ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਭੈਣ ਭਾਈ, ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਭੈਣ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸੰਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਬੈਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਫੋਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰ ਦੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰ ਦੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਬਰਜ਼ਖ ਦੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਟੱਕੀਆਂ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾਵੀ, ਅੱਲਾ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਅੱਗ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਵੀ, ਅੱਲਾ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਅੱਗ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਵੀ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਹਬੀਬ ਪਾਕ ਦਾ ਨਾਰੇ ਮਾਰਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਨਾਂ ਲੈਣੇ ਵਾਲੇ, ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਲੈਣੇ ਵਾਲੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤੈਨੂੰ ਮੰਨਣ ਅਤੇ ਫਿਰ ਦੋਜ਼ਖ ਜਾਣ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰਮ ਕਰੀ ਇਹਨੂੰ ਬਚਾਵੀ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਸਕ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਕਰ, ਰੋਜ਼ੀਆਂ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਕਰ ਇਹਨਾਂ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਤੂੰ ਆਪ ਹੀ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦੇ। ਹਾਮਿਦ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਫੋਤ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਦੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸੰਗੀ ਸੀ, ਗਰੀਬ ਸੀ, ਅਸਲਮ ਕਾਰਪੈਂਟਰ ਸੀ, ਗਰੀਬ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਕੰਮ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਇਦਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉਹੀ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਹਿਸਾਨ ਸੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ, ਕਬਰ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ, ਕਬਰ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਸਹੀ ਕਰ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਨਖਰਾ ਨਹੀਂ, ਫਕੀਰ ਆ, ਮਸਕੀਨ ਆ, ਛੋਟੇ ਆ, ਸਾਰੇ ਸਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਮੰਨਣੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੌਲਾ ਪਾਕ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਇਸ਼ਕ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਬਾ ਮੁਰਾਦ ਕਰ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਸੰਗੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਸੰਵਾਦ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਇੰਡੀਆ, ਅਮਰੀਕਾ, ਬਰਤਾਨੀਆ, ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ, ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਰਤ 'ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਨ। ਸਾਡੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਨਾਲ ਬਦਲ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਲਾਲਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਆਬਾ ਵ ਅਜਦਾਦ 'ਤੇ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਮੁਹਤਾਜ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾ ਕਰੀ, ਅਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਰਾਈ ਰੱਖੀ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਈ ਰੱਖੀ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਈ ਰੱਖੀ, ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਤੌਫੀਕ। ਮੇਰੇ ਖੁਲਾਮਾ, ਖੁਲਾਫਾ, ਤਲਾਮਜ਼ਾ ਜਿਸ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਨੇ, ਰਸਤੇ ਦੀਆਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇਣ। ਰੋਜ਼ੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਕਰ। ਖੁਦਾਇਆ ਬਹਕ ਕੇ ਬਨੀ ਫਾਤਿਮਾ, ਖਿਬਰ ਕੋਲ ਈਮਾ ਕੁਨੀ ਖਾਤਿਮਾ, ਅਗਰ ਦਾਵਤਮ ਰੱਦ ਕੁਨੀ ਵਰ ਕਬੂਲ, ਮਨੋ ਦਸਤਦਾ ਮਾਨੇ ਆਲੇ ਰਸੂਲ, ਮਨੋ ਦਸਤਦਾ ਮਾਨੇ ਆਲੇ ਰਸੂਲ। ਸੱਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਰਸੂਲ ਖੈਰ ਖਲਕੀ ਵਾਲੇ।